वजन कम करने में ही नहीं, खांसी और सिर दर्द में भी रामबाण है पान का पत्ता। पान की पत्ती खाने में थोड़ी कसैली होती है, लेकिन इसे खाने वाले इसमें सुपारी, कत्था, चूना और दूसरी कई चीजें मिलाकर खाते हैं। आमतौर पर लोग इसे गलत आदत मानते हैं, लेकिन हर चीज की तरह उसके भी कुछ फायदे भी है। पान का एक पत्ता लेकर उसमें जरा सा शहद लगाएं और 5-7 दाने काली मिर्च डालकर लपेट लें और चबाकर रस निगलें। यह प्रयोग सुबह खाली पेट करें और इसके 1 घंटे तक कुछ भी न खाएं पिएं। वजन कम करने में चमत्कारिक प्रभाव दिखाता पान का पत्ता। ऐसे लोग जिनका कफ दूषित होने के कारण वजन बढ़ा है, उनके लिए तो रामबाण है। यह प्रयोग शरीर से विषैले तत्वों को निकाल फेंकता है, कंठ और फेफड़ों को भी साफ करता है। जिन्हें खांसी, बलगम आदि की समस्या है, वो भी इस प्रयोग को करें। जमा बलगम को निकालने में बहुत प्रभावी है। अगर आपको सर्दी हो रखी है तो ऐसे में पान के पत्ते फायदेमंद रहेंगे। इसे शहद के साथ मिलाकर खाने से फायदा होता है। साथ ही पान में मौजूद एनाल्जेसिक गुण सिर दर्द में भी आराम देता है। चोट लगने पर पान का सेवन घाव को भरने में मदद करता है। Powered by Arthros Clinic, a dedicated center for arthroscopy and sports injuries.